Precaution: use only sketch pen for color. Treatment should be taken for 4 hours once a day. Patients should not stop their medicines immediately. Ladies should not treat themselves by pregnancy and periodic cycle. After treatment, if there is irritation, remove the color. नमस्कार दर्शकों, मैं हूं केतन चावड़ा। कलर थेरेपी में आपका स्वागत है। आज हम बात करेंगे खांसी के बारे में। अगर आपकी खांसी पुरानी है तो कलर थेरेपी में इसका बहुत ही आसान सा ट्रीटमेंट है। इसके लिए आपको एक ब्राउन कलर की स्केच पेन लेनी है और आपके लेफ्ट हैंड साइड के फर्स्ट फिंगर पे यहाँ एक डॉट करना है, मिडिल फिंगर पे यहाँ पे और इसके हाथ के बैक साइड पे एक यहाँ पे और एक यहाँ पे करना है। धन्यवाद।